तो बताओ जो हम देखते नहीं मूवी में, ऐसा क्या है, वो ट्रेनिंग क्या है ऐसी आपकी जो हम लोग देखते नहीं, मोस्टली हमें देखने को नहीं मिलती मूवीज वगैरह में? हाई जैक चलो समझ आता है, पेशेंस लेवल चलो समझ में आता है, वो वाला जैसे कि हाँ ये चीज बहुत कम देखने को मिलती है, जैसे प्लेन में खराबी आ जाए कुछ, एयर बैग लेकर कूद रहे हो, तो उसकी ट्रेनिंग क्या कोई है एयरबैग मतलब? नहीं होता एयरक्राफ्ट में। मतलब वो पैराशूट। देयर इज नो पैराशूट इन द एयरक्राफ्ट। हैं? सीरियसली देयर इज नो पैराशूट। ओह माय गॉड। इंजन खराब हो जाए तो नहीं तो इंसान ये चीज ये मेरे को भी नहीं पता था।